जो है ना कटा हुआ है। टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द वेरी अदर एडिटिव्स व्हिच आर यूज्ड इन द चीज मेकिंग। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस द एडिटिव्स स्टार्टर कल्चर एंड रीनेम। दीज आर द मेजर टू एडिटिव्स which are generally used in almost all variety of cheese except few one. So we are actually using a starter culture. Other than a starter culture or rennet, what are the other additives that are being used in dairy industry, in cheese industry? And also we are going to discuss and what are the limitation or what are the maximum limit एक्चुअली फिक्स्ड बाय द टॉप एजेंसी। अगर हमको वैश्विक स्तर पे करना है वर्ल्ड लेवल पे तो देयर इज अ जॉइंट वेंचर ऑफ एफएओ एंड डब्ल्यूएचओ दैट एक्चुअली डिसाइड द लिमिटेशन ऑफ द एनी टाइप ऑफ एडिटिव्स बिकॉज दीज एडिटिव्स हैव सम साइड इफेक्ट्स ऑन द कंजप्शन थ्रू एनी टाइप ऑफ प्रोडक्ट थ्रू एनी टाइप ऑफ फूड मटेरियल। So for exporting the product or to sell the product in overseas market, we have to go for adopt the Codex Inventory Commission, which is regulated by WHO and FAO. So what are the limitations that has been laid down by the FAO or WHO? And for our country also, there is a FSSAI, which actually regulates the limits of the different type of additives, either additives used for improving the shelf life or improving the flavor or improving the other texture attributes of the cheese, hana, and at the same time we can use preservative for enhancing the shelf life of variety of cheeses. They may be chemical, they may be bio based, hana. So we have to decide the limit so that the consumer may be not affected when they consume in form of any type of product, either cheese or any other food material. So here we are going to what are the ingredients that is actually recommended or allow for addition to the cheese. Number one हमने बताया था sodium chloride, जो कि salt के रूप में use करते हैं हम लोग, सभी almost सभी चीज में हम salt use करते हैं, sodium chloride is permissible. उसके बाद हम लोग है lactic acid, we can use citric acid, we can use phosphoric acid, propionic acid, H2O2, hydrogen peroxide and catalase. उसके अलावा riboflavin है ना, color materials के रूप में riboflavin use कर सकते हैं और antimycin और pimerycin use कर सकते हैं। उसके बाद chlorophyll है ना, chlorophyll use करते हैं color, मैंने अगर किसी भी चीज का color अगर white करना है तो we are actually bleach the cheese and the chlorophyll is actually used for bleaching the yellowish cheese to white cheese, because some variety of cheese is preferred characteristic white in color by some specific region of the country. So we are actually use these additives. And what are the limitation of these additives? हमने बताया था कि NO2 use करते हैं, beta carotene use करते हैं, so what is the limit? The limit of the combination, either in combination or alone, we can use not more than 0.06% by weight. उसी तरह से हमने बताया था कि we can also use calcium chloride at the rate of 0.02 to 0.04% in case of cow milk. और हमने रीजन भी बताया था कि why we are actually adding calcium chloride, because that calcium chloride is actually gives the firmness. Firmness of the curd, and if the level of calcium is low, then the proper coagulation may not take place, and firmness of curd, desirable curd is not can be we cannot obtain from the cheese meal. So calcium chloride is added. So उसमें हम लोग दोनों 0.02% से 0.04% use कर सकते हैं. इसके बाद हम लोग जो है sorbic acid या sodium और potassium का साल्ट है सो यूज कर सकते हैं. उसके बाद मैंने बताया उसको कितना कर सकते हैं 0.3% बाय वेट. इसके बाद मैंने बताया था कि हम लोग है सो सोडियम और कैल्शियम नाइट्रेट ये दोनों यूज कर सकते हैं और इसकी मात्रा जो है 0.02 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, है ना. दिस इज एक्चुअली रेगुलेटेड बाय
Codex Inventory Commission, the limit is, the maximum limit is not more than 0.02%. Or we are also adding sodium carbonate, sodium bicarbonate, calcium carbonate, and for reducing the acidity level in the cheese curd, some varieties there, that is actually to adjust the pH level, we are actually adding the sodium bicarbonate also. So what will be the limit? So here we can use not more than 3% of bivalent. Similarly, we can use phosphate at the rate of not more than 0.002% by weight. Isi tarah se niacin, that is the niacin kya hai? Niacin is a bacteriocin jo hota hai na, bacteriocin jo ki we hal mein Dr. Harty ne bataya tha ki what are the biopreservatives, what are the different type of biopreservatives by which we can actually naturally we can actually extend the shelf life of the any product, either paneer, cheese or anything. So niacin is the additives which can be used, which is a bio based, and which can be used even in chhena, even in paneer or some variety of cheese also to improve the shelf life of the cheese. So niacin we can use, but not more than 0.25% by weight. Isi tarah se hum log अगर हम लोग वे प्रोटीन का यूज करना चाहते हैं, बिकॉज इन सम वैरायटी टू इंक्रीज द लेवल ऑफ टोटल सॉलिड दे आर सम कंट्री आर एक्चुअली एडिंग वे प्रोटीन और वे प्रोटीन कंसंट्रेट टू द चीज मील, है ना, बट इट शुड बी नॉट मोर देन 20%, है ना। इसी तरह से हम लोग बेंजोइक एसिड और सोरिक एसिड का साल्ट, ये भी है, सो हम लोग यूज कर सकते हैं, लेकिन उसका भी लिमिटेशन है। इसी तरह से हम लोग को जो साल्ट यूज कर सकते हैं उसका पर्पस ऑलरेडी है कि हम लोग डिस्टोर करते हैं, है ना, साल्ट का बैलेंस। उसी तरह से साल्ट यूज करने का और क्या पर्पस है? टू चेक द ग्रोथ ऑफ प्यूटरीफेक्टिव बैक्टीरिया, टू इंप्रूव द फ्लेवर ऑफ द कर्ड। फिर उसी तरह से हम लोग एसिड यूज कर सकते हैं, एसिड आइदर एलोन यूज कर सकते हैं या सप्लीमेंट के साथ यूज कर सकते हैं, है ना। इसी तरह से हम लोग कलर और ब्लीचिंग एजेंट, color and bleaching agent both are actually used, hana. Similarly, some variety of cheese, there is some smoking is actually done because for improving the shelf life of the cheese, because smoking is actually very much actually effective against the fungi or yeast and mold also. So to some extent we can also use smokes to enhance the shelf life of the cheese also. इसी तरह से हम लोग विदेशों में तुम सुने हो कि वाइन और चीज साथ करते हैं, तो सम वैरायटी ऑफ चीज वी आर आल्सो एडिंग बियर, वाइन, लिकर्स, है ना, टू इंप्रूव द फ्लेवर ऑफ द चीज, लाइक जस्ट लाइक सम व्हाट फ्लेवर वी कैन गेट फ्रॉम बियर एंड वाइन। सिमिलरली वी कैन, और इसी तरह से हम लोग जो है जैसे हम लोग, और मैं बताना चाहूंगा कि जो हम कैल्शियम क्लोराइड अगर जो यूज कर सकते हैं उसका हमने बताया था कि वो है सो रीनेट कोगुलेशन टाइम और जेल स्ट्रेंथ को बढ़ाता है, है ना। अब हमारा क्या है कि डिफरेंट टाइप ऑफ एसिडुलेंट्स आर आल्सो एडेड टू द चीज। तो एसिडुलेंट में मैंने बताया था कि लैक्टिक एसिड, एक होता है लैक्टिक एसिड जो नेचुरल, दैट इज प्रोड्यूस्ड इन सीटू बाय लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया नेचुरली जो है मिल्क है, और उसके बाद when we add the culture at the appropriate temperature that is actually required for the growth of that related microorganism, suppose we are adding dahi culture or mesophilic culture, then the temperature of the cheese milk should be 27 to 32 degrees centigrade. But when we add wort culture or thermophilic culture, that is Lactobacillus bulgaricus or Lactobacillus thermophilus, then we can provide temperature 42 degree centigrade to 45 degree centigrade, 46 degree centigrade, and because this temperature is conducive for growth of yogurt culture. तो इस तरह से हम लोग करते हैं, और उसके बाद जब हम प्रॉब्लम करते हैं तो पता है तुमको चीज कर्ड को काटते हैं, देन we can drain the curd and we get the curd from natural lactic acid bacteria, jo natural flora hai milk mein, without any additives. Usme jo hum cheese jo paate hain usme kya, there may be chances of flavor defect, because
there may be chances of growth of other microorganisms along with the culture or jo hum add karenge uske sath develop ho sakta hai. Sath hi sath there may be chances of defects of body and texture defects. Body and texture defects gas formation ho sakta hai, hai na, usme hai so usme body texture jo hai uska jo cohesiveness hai there may be affected. To is tarah ka defect hum log ko aata hai. तो इसलिए क्या किया चीज इंडस्ट्री ने लार्ज स्केल पे चीज पेशम करने के लिए वी कैन एक्चुअली अवॉइडिंग द यूज ऑफ सेटू प्रोडक्शन ऑफ लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया इटसेल्फ. देखो हम लोग जो गांव में क्या करते हैं कि वी आर एक्चुअली कीपिंग द क्रीम विच इज एक्चुअली स्कीम ऑफ फ्रॉम द डेली डेली स्कीम ऑफ डेली. एंड आफ्टर दैट क्या करते हैं हम उसको ठंडे स्थान पे जहाँ 25 डिग्री 27 डिग्री टेम्परेचर वहां पे वो रखते हैं. दे आर एक्चुअली नेचुरली सावरिंग है ना. लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया अपने से ग्रो करते हैं, इनसीटू उसको करते हैं, है ना. लेकिन लार्ज स्केल पे प्रोडक्शन के लिए हम लोग क्या करते हैं कि वी आर एक्चुअली गो फॉर प्योर कल्चर और डिफाइंड कल्चर. जैसे हमने बताया कि जैसे NCDC कल्चर है, नेशनल कलेक्शन फॉर डेयरी कल्चर जो NDRI में है एस्टेब्लिश, तो वहां पे अगर हमने लिख दिया कि NCDC 167 दैट मींस दैट कल्चर इज एक्सक्लूसिवली सम स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक्स एंड दैट गिव्स सेम एरोमा फ्लेवर एंड सम हैव सब ऑल कल्चर हैज देयर ऑन फ्लेवर है ना. ऑन दे आर एक्चुअली कंट्रीब्यूटिंग नॉट ओनली इन फ्लेवर बट आल्सो कंट्रीब्यूटिंग इन बॉडी एंड टेक्सचर ऑफ द प्रोडक्ट. इवन कलर मे बी समवॉट अफेक्टेड बाय द कल्चर. तो हम लोग प्योर कल्चर को हमने बताया था कि जो स्टार्टर कल्चर है, फिर स्टार्टर कल्चर के हम लोग क्या करते हैं वी आर चेकिंग द एक्टिविटी स्टार्टर एक्टिविटी टेस्ट से हम लोग देखते हैं कि स्टार्टर कितना एक्टिव है. उसमें मैंने बताया था कि व्हेन द लैक्टिक एसिड इज मोर देन 90% देन द कल्चर इज बेस्ट सुटेड फॉर द चीज मैन्युफैक्चर ऑन एनी टाइप ऑफ फर्मेंटेड एनिमल. तो एक्टिविटी ऑफ स्टार्टर कल्चर भी चेक करते हैं. उसके बाद हम लोग मदर कल्चर बनाते हैं, देन वी कैन prepare bulk culture and that bulk culture according to the product requirement, according to the product going to manufacture, accordingly we are actually deciding the content of the starter culture. We are adding a starter culture at the rate of 1.5% in the case of cheese milk also, but there the concentration is slightly higher in case of buffalo milk. So is tarah se hum log culture banate hain, usme bhi humko problem aaya. Is tarah ka jo cheese curd aata hai they are actually है ना, द टेक्सचर ऑफ द कर्ड इज हाईली सेटिस्फैक्ट्री एंड वी आर गेटिंग द गुड क्वालिटी कर्ड एंड विच गिव्स द स्पेसिफिक फ्लेवर डेवलपमेंट ड्यूरिंग द राइपनिंग. इसी तरह से चीज कलर हमने बताया था. चीज कलर ऑलरेडी हम लोग जानते हैं कि अनेटो कलर चीज कलर होता है. अनेटो कलर कहाँ से आया है, तो जो सर्प्स होता है ना साउथ अफ्रीका में विक्सा ओरिला है ना, वहां पे हम लोग है सो उस सीड को और जो पिगमेंट होता है ना उस सीड में पिगमेंट जो होता है कितना होता है 0.76 ग्राम पर 100 ग्राम. और ये जो पिगमेंट जो एनेटो में होता है सीड में वो क्या होता है एसिड विक्सिन होता है ना. तो वो क्या होता है वो उसको हम अल्कलाइन सोल्यूशन में एक्सट्रैक्ट करते हैं. देखो ये दैट इज द आंसर. इसमें चीज वाला में हम क्या करते हैं अल्कलाइन सोल्यूशन में उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं एनेटो कलर को. और ये क्या करता है एनेटो कलर क्या होता है वेरी ससेप्टेबल टू ऑक्सीडेशन है ना. ये बहुत ही चीज में ऑक्सीडेशन होने के चांसेस को भी लेकिन बढ़ाता है. और ये जो है ये ब्लू विनेट चीज में हम सालों से यूज करते आ रहे हैं है ना. तो हम लोग जो है एनेटो कलर जो कि वेरी मच जो वेजिटेबल सोर्सेस का है जो कि साउथ अफ्रीका के विक्सा ओरिला प्लांट से सीड से एक्सट्रैक्ट किया जाता है. और इसको जो है वैरायटी ऑफ चीजेस में इसको हमको यूज करते हैं. और इट इज और इसको हम क्या करते हैं इट इज एक्सट्रैक्टेड इन यूजिंग अल्कलाइन सॉल्यूशन है ना, या NaOH और COH NaOH और KOH इसमें हम लोग एक्सट्रैक्ट करते हैं. और हमने बता चुका है कि व्हाट शुड बी द क्वांटिटी फॉर एडिशन ऑफ कलर इनटू द चीज. इसके अलावा हम लोग बताया था कि राइबोफ्लेविन पिगमेंट यूज कर सकते हैं. राइबोफ्लेविन जो है ना ये क्या करता है ये कहां से प्राप्त होता है दिस पिगमेंट कंटेन इन सेरम पोर्शन ऑफ वे विथ ए ग्रीन येलो फ्लोरेसेंस
है ना। तो राइबोफ्लेविन क्या करता है, इट गिव्स ग्रीनिश टिंक टू द कर्ड। अगर हम वे का अगर हम रिबोफ्लेविन यूज करते हैं तो ये क्या करता है, इट गिव्स ग्रीनिश टिंक टू द कर्ड्स। हाउएवर ड्यूरिंग चीज मेकिंग मोस्ट ऑफ द राइबोफ्लेविन जो भी इसे है वो गोज विद द वे, है ना। देयरफॉर द कलरिंग एजेंट पार्टली राइबोफ्लेविन हैव वेरी लिटिल इफेक्ट और नेग्लिजिबल इफेक्ट ऑन द टुवर्ड्स द कंट्रीब्यूटिंग द कलर ऑफ द चीज। इसी तरह से हम लोग बताए थे कैरोटेनॉइड्स, कैरोटेनॉइड्स यूज कर सकते हैं कलर में, है ना। ये क्या करता है, डीप येलो करता है, येलो कलर चीज को प्रोवाइड करता है, जो कि बहुत सारे चीज में हम लोग येलो एकदम प्रेफर करते हैं, है ना। क्योंकि तुम जानते हो कि मोस्ट ऑफ द वैरायटी ऑफ चीज जो है वो कॉमन से प्रेफरेबल है। तो इस तरह से हम लोग चीज को कैरोटेनॉइड्स यूज करते हैं इसमें, और हम लोग ऐसा कैरोटेनॉइड्स को यूज करके बहुत सारे वैरायटी ऑफ चीज में इसका यूज होता है, या तो एलोन जैसे मैंने बताया कि एनोटो के साथ, या बीटा कैरोटीन के साथ, है ना। उसकी मात्रा मैंने बताया कि कोडेक्स एलिमेंट्री कंडीशन से कितना है WHO के अनुसार। तो एनेटो और बीटा कैरोटीन हम लोग दोनों यूज कर सकते हैं इसमें। और जो येलो कलर है वो उनको पता है कि दैट इज कैरोटीनॉइड्स डिपेंड्स अपॉन, है ना, दूध अगर काउ मिल्क का है तो उसमें कैरोटीनॉइड्स की मात्रा ज्यादा है तो येलोइश ज्यादा होगा। काउ मिल्क से बनाओगे चीज तो नेचुरल रूप से पीला येलोइश होगा, है ना। बट इन केस ऑफ बफेलो मिल्क वी आर एक्चुअली एड, सो जनरली वी आर एडिंग कैरोटीनॉइड्स टू द चीज मिल्क टू गेट द इनफॉर्म कलर। और ये क्या करता है, जो कलर है मिल्क का वो डिपेंड करता है बहुत सारा फैक्टर, जैसे मैंने बताया कि ब्रीड का, तो अगर कॉम मिल्क है तो नेचुरल से होगा, बफेलो है तो नहीं होगा, सीप मिल्क है तो व्हाइट आएगा। तो इस तरह से हम लोग उसमें डिपेंड करता है। अगर चारा हम लोग जो फीड देते हैं उससे भी बहुत डिपेंड करता है। इफ यू आर फेड योर कॉ विद द कैरोटीन कैरोट्स वी फीड कैरोट टू द मिल्क एनिमल्स, देन यू कैन गेट येलोइश कलर इन द येलोइश कलर इन द ये, ठीक है ना। तो इस तरह से हम लोग जो है, और इसके अलावा सेफ्रॉन भी हम लोग यूज करते हैं कुछ चीज वैरायटी में, जैसे कैसियोटा जो इटली का वैरायटी है, लुबेनबर्ग जो ऑस्ट्रिया का वैरायटी है, और बॉक्स एक जर्मनी की वैरायटी है। वो सब में हम लोग इवन वी आर यूजिंग एनेटो बीटा कैरोटीन और ऑल्सो सेफ्रॉन, दैट दीज आर एक्चुअली यूज इन द एज ए कलर एडिटिव्स टू द डिफरेंट वैरायटी ऑफ चीज। इसके अलावा जैसे मैंने बताया था कि ब्लू वेनेट चीज में भी हम लोग यूज करते हैं, ब्लू वेनेट चीज जानते ही हो कि रोकीफोर्ट और जो होता है कैम्बर्ट चीज उसमें। इसके अलावा हम लोग जो है सम केमिकल्स आर आल्सो रिकमेंडेड एडेड टू द मिल्क। मैंने बताया था कि जैसे हम लोग मोजरेला चीज बनाते हैं तो उसमें क्या करते हैं कि हम लोग अदर क्या कहते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी यूज कर सकते हैं, है ना। उसी तरह से हम लोग जो परमिसिबल एसिड है फूड ग्रेड है, हम लोग को जो एसिड यूज करना है दैट शुड बी द फूड ग्रेड क्वालिटी, है ना। फूड ग्रेड क्वालिटी इज ओनली अलाउड फॉर मैन्युफैक्चर ऑफ चीज। कौन कौन सा है वो, सा लैक्टिक एसिड है, ग्लेशियल एसिड है, एसिटिक एसिड है, जूस और साइट्रिक एसिड है, और डी ग्लूकोनो डेल्टा लैक्टोन है, फॉस्फोरिक एसिड है। दीज आर एक्चुअली यूज टू ब्रिंग द कोगुलेशन ऑफ द मिल्क। सबका पर्पज क्या है, टू कोगुलेट द मिल्क, है ना। इसमें हम लोग जो ग्लेशियल एसिटिक एसिड लेते हैं वो किस चीज के लिए, क्वांसो ब्लांको चीज होता है जो कि फ्रेश टाइप चीज होता है। वो क्वांसो ब्लांको कहाँ का वैरायटी है, लैटिन अमेरिका का है, और इसमें हम लोग जो है 2.5 लीटर डाइल्यूट करते हैं